क्या तुमने कभी सोचा है कि हमारी एक नाक बंद क्यों हो जाती है? नहीं मतलब ऐसा लगता है कि दम घुटने से हमारी मौत हो जाए। शौक तो तुम्हें तब लगेगा जब मैं बोलूंगा कि तुम्हारी एक नाक का छेद अभी भी बंद है। तो जोर से एक लंबी सांस लो, फिर तुम्हें पता चलेगा कि एक छेद से ज्यादा सांस अंदर जा रही है तो दूसरे छेद से थोड़ा सा कम। देखो, इसे नेजल साइकिल बोलते हैं। तो हमारी नाक में एक खास तरह के टिश्यू होते हैं जो समय समय पर फूल जाते हैं और समय समय पर सूज जाते हैं। और अगर फूल गया तो नाक से कम हवा अंदर जाएगी और सूज गया तो ज्यादा हवा अंदर जाएगी। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हवा की वजह से हमारी नाक में ड्राइनेस आ जाती है जिससे हमें बीमारियां हो सकती है।